घर वालों ने बड़े नाजों से पाला था जिसको, तूने पल भर में ही उस लड़के को आम समझ लिया। खुशी में गैरों के साथ गम में अपना दुखड़ा सुनाने आ गई, यार तूने तो उसे दिल बहलाने का सामान समझ लिया। बचपन में बनाए गए मिट्टी के खिलौनों की तरह आखिरकार तोड़े हम भी गए हैं, कि दरिया किनारे बने रेत के आशियाने की तरह आखिरकार तोड़े हम भी गए हैं, और यूं जिंदगी भर साथ निभाने का वादा करके जनाब बीच सफर में छोड़े हम भी गए। एक सुनेगा कि जो कभी शान थी हमारे गुलशन की, वो कली अब गैर की बगिया में खिलती है। जो कभी शान थी हमारे गुलशन की, वो कली अब गैर की बगिया में खिलती है। पर हाँ, तुम्हारे पति की तस्वीर देखकर मालूम हुआ मुझको, बेवफाई की सजा मेरी जान इसी जन्म में। जो कभी शान थी हमारे गुलशन की, वो कली अब जाकर गैर की बगिया में खिलती है। पर हाँ, तुम्हारे पति की तस्वीर देखकर मालूम हुआ मुझको, बेवफाई की सजा मेरी जान इसी जन्म में। आगे सुनना कि एक तेरे ना होने पर जिंदगी बेरंग सी हो जाएगी, मैं तब मोहब्बत में बेवफाई का बोध करूंगा। देखूंगा जब मैं कभी तुझे रकीब की बाहों में, रोऊंगा कोसूंगा खुद पर क्रोध करूंगा। और ना करे वो शादी जाकर किसी गैर लड़के से, मैं आखिरी वक्त तक उससे ये अनुरोध करूंगा। आएगा जो उसके ब्याह का कार्ड मेरी चौखट पर, मैं काला कुर्ता पहनकर विरोध करूंगा। जो खामोशिया तेरे मेरे बीच बरकरार रही ताउम्र, उस चुप्पी को मैं कुछ देर जरा खोकर देखूंगा। जो लम्हे कहीं धुंधले हो गए लड़ाई झगड़ों की आड़ में, उन्हें आंसुओं से अपने एक बार धोकर देखूंगा। और यूं तो आंखों में कैद है हर एक गुजरा पल तेरे साथ वाला, फिर भी साथ बैठकर तेरे कुछ तस्वीरें मैं लेकर देखूंगा। और शेरवानी पहनकर आऊंगा मैं तुम्हारी शादी में, मेरी जान में तुमको एक और मौका देकर देखूंगा। एक दूसरा सुनेगा कि जो खामोशिया तेरे मेरे बीच बरकरार रही ताउम्र, उस चुप्पी को मैं कुछ देर जरा खोकर देखूंगा। जो लम्हे कहीं धुंधले हो गए लड़ाई झगड़ों की आड़ में, उन्हें आंसुओं से अपने एक बार मैं धोकर देखूंगा। यूं तो आंखों में कैद है हर एक गुजरा पल तेरे साथ वाला, फिर भी साथ बैठकर तेरे कुछ तस्वीरें मैं लेकर देखूंगा। और शेरवानी पहनकर आऊंगा मैं तुम्हारी शादी में, मेरी जान में तुमको एक और मौका देकर देखूंगा। अगला सुनेगा कि वो मधुर सुरताल किसी संगीत में कहां, हूबहू जो अदाकारी उसके पैरों की पायल करती है। जो आवाज भी ना दे वो और खामोश ही रहे दिन भर, मगर उसकी मुस्कुराहट ही सबको कायल करती है। लबों की लाली एक तरफ, कान का झुमका एक तरफ, आंखों में लगाकर काजल वो दिल को घायल करती है। और नए आशिकों से भी जब उसका मन नहीं भरता दिल लगी करने के बाद, फिर दिल बहलाने के लिए वो पुराने महबूब का नंबर डायल करती है। कोई शख्स जो तुमसे वादे करे लाख जतन के बाद, उसके वादों से मजबूत उसका ईमान होना चाहिए। यूं गली मोहल्लों तक सीमित रहने वाला प्यार नहीं चाहिए, है इश्क अगर तुझको भी तो सरेआम होना चाहिए। पर हिजर की बात सुनकर यकीनन दिल सहम सा जाता है, टूटने पर दिल के फिर हर हिस्सा वीरान होना चाहिए। मैं करता हूँ अपील आज माननीय मोदी जी से, मोहब्बत में बेवफाई करने वालों का भी चालान होना चाहिए। अगला सुनेगा कि लगता है डर यही सोचकर, जो कभी इत्तेफाक से मुलाकात हो गई, खामोश लबों से क्या कहेंगे क्या बात करेंगे हम। कि लगता है डर यही सोचकर, जो कभी इत्तेफाक से मुलाकात हो गई, खामोश लबों से क्या कहेंगे क्या बात करेंगे हम। और निकाल फेंके हैं हमने घर से बादाम सारे, अब तुझे बुलाने की शुरुआत करेंगे।
आखिरी सुनेगा कि उसे पसंद है ऑनलाइन पॉडकास्ट। मैं आज भी वो बचपन वाली कहानी सुनता हूँ। लाख खूबसूरती बिखरी हो इन मदमस्त चेहरों में, मैं आंखें बंद करके हर बार उसी को चुनता हूँ। कि लाख खूबसूरती बिखरी हो इन मदमस्त चेहरों में, मैं आंखें बंद करके भी हर बार उसी को चुनता हूँ। और छोटे घर का लड़का हूँ मैं, इश्क अदब से करता हूँ। वो गीत पुरानी सुनती है, मैं गजल रूहानी सुनता हूँ।